রাইজিং এশিয়া কাপের প্রথম সেমিফাইনালে মুখোমুখি দক্ষিণ এশিয়ার দুই পরাশক্তি বিশ ওভারে দুই দলই সমান সমান খেলা করা সুপার ওভারে এবারও অদ্ভুত কাণ্ড ভারতীয়রা অল আউট হয় শূন্য রানে টাইগাররা হেসে খেলে ফাইনাল বাংলাদেশের করা একশো চুরানব্বই রান যা ভারতীয় ইনিংস শুরুর আগে পাহাড় সম তবে ভারতীয় টপ অর্ডারে আতঙ্কের নাম বৈভব সূর্যবংশী ইয়ে যে উইক গুজর রাহা হ্যাঁ ইস হফতে ইস উইক মে हिंदुस्तान को बांग्लादेश ने दो बड़े झटके दे दिए हैं एक फुटबॉल में जिस तरह से बांग्लादेश ने इंडिया को हराया उसका दर्द उसका जख्म अभी तक भरा नहीं था वो जख्म अभी तक ठीक नहीं हुआ था लेकिन बांग्लादेश ने एक और झटका एक और जख्म दे दिया यानी आज सेमीफाइनल में इंडिया को हरा दिया सुपर ओवर में बहुत क्लोज मैच हुआ और बांग्लादेश ने हराया इंडिया को फाइनल में चला गया अभी सपनों में उनके शेख मुसलीन आ रहा था ना बांग्लादेश के जो फुटबॉलर हैं जिन्होंने गोल किया था इनको और अब जो दूसरा सपना आएगा उनको इंडियन को जो सपने में तंग करेगा वो करेगा निपोल मंडल हां जी वो फास्ट बॉलर जिसने दो बालों पर दो आउट कर दिए अब बताओ अंत भक्तो आप कहते थे हम बांग्लादेश को तो यूं हरा देंगे बांग्लादेश हमारे लिए क्या है छोटी सी टीम है खा पी जाएंगे हमा? हम आईपीएल के हमारे पास बड़े बड़े प्लेयर हैं आईपीएल है हमारा बहुत भाई आप आईपीएल खेलो जाकर आप आईपीएल खेलो आप फुटबॉल की लीग आईसीएल खेलो लेकिन आप इंटरनेशनल मैच अब नहीं खेल सकते बांग्लादेश के साथ भी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान दोस्तों जो आज जिस दोस्त ने मैच देखा है यानी बांग्लादेश और इंडिया का वो उसने इंजॉय आज बहुत किया होगा कमाल का मैच था यार सुपर ओवर बहुत क्लोज मैच गया लास्ट ओवर में कैच ड्रॉप हुआ रन आउट मिस हुआ फिर सुपर ओवर में दो खिलाड़ियों को निपोल मंडल ने लगातार आउट कर दे करके सबको हैरान कर दिया फिर यासर अली का छक्का मारते हुए कैच फिर नेक्स्ट बॉल के ऊपर अकबर अली का आना यानी बड़े कप्तान ने साबित कर दिया कि किस तरह से वो मैच में खुद आया ऊपर वाइट बॉल हुई और दवा मांगी अल्लाह का शुक्र अदा किया ये है कहानी बांग्लादेश के फाइनल में जाने की अब वेस्ट बंगाल इंडियन फिर बांग्लादेश पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर बांग्लादेश की जीत को लेकर काफी चर्चाएं हैं अकबर अली जिस तरह से उसने भंड मारा ब्लंडर किया उसके बाद फिर उसने आकर खुद ऊपर आया और आकर जिस तरह से वो खेला व्हाइट बॉल हुई बांग्लादेशी मैच जीत गया यानी अपने कंधों पर उसने बोझ उठाया शाबाश अकबर अली चाहे आपने कैच ड्रॉप किया रन आउट मिस किया विकेट कीपर बैट्समैन है अंडर 19 वर्ल्ड कप भी इसने इंडिया से याद है ना यानी अच्छा कप्तान है बड़ा कप्तान है ये मानना पड़ेगा आइए दोस्तों वीडियो देखते हैं फिर हम इसके ऊपर बात करेंगे जुड़े रहिएगा आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा थ्री टू वन एंड রাইজিং এশিয়া কাপের প্রথম সেমিফাইনালে মুখোমুখি দক্ষিণ এশিয়ার দুই পরাশক্তি বিশ ওভারে দুই দলই সমান সমান খেলাগড়ায় সুপার ওভারে এবারও অদ্ভুত কাণ্ড ভারতীয়রা অল আউট হয় শূন্য রানে টাইগাররা হেসে খেলে ফাইনালে বাংলাদেশের করা একশো চুরানব্বই রান যা ভারতীয় ইনিংস শুরুর আগে পাহাড় সম তবে ভারতীয় টপ অর্ডারে আতঙ্কের নাম বৈভব সূর্যবংশী আইপিএল খেলায় ক্রিকেটার প্রথম তিন ওভারে ব্যাটারদের চাপে ফেলে টাইগার পেসাররা হাল ধরে দ্বিতীয় উইকেট তুলে নেন আবু হায়দার রনি প্রিয়ান্স এর ইনিংস ততক্ষণে ভয় জাগিয়েছে তবে তাকে ফেরালেন বাহাতি স্পিনার রাকিবুল টালমাটাল ভারতীয় ব্যাটার এর আগে আক্রমণাত্মক সূচনা সেমিফাইনাল ম্যাচে টাইগাররা করছে ভারত বধের তারা প্রথম বল থেকেই আত্মবিশ্বাসে টৈটম্বুর বাঙালি ছেলেরা ওদেরকেও দাওয়ায় রাখতে পারবে না দুই ওপেনার হাবিবুর রহমান থামলেও থামেননি হাবিবুর রহমান সোহান প্রতিটি শটে ছিল সাহস প্রতিটি রানে যেন প্রতিশোধময় তৃপ্তি স্টেডিয়ামের গ্যালারি তখন হাততালি আর উল্লাসে ফেটে পড়ছে আর ড্রেসিং রুমে বিরাজ করছে এক অন্যরকম উদ্দীপনা আবিবুরের শার্প টাইমিং আর জিসানের ফ্রি ফ্লোয়িং মেকিং ভারতীয় বোলারদের বারবার ফেলেছে ব্যাকফুটে তবে এমন ঝোড়ো ব্যাটিংয়ের মাঝে আবরারের স্লো মোশন ব্যাটিং খানিকটা বিপাকেই ফেলেছে 10 ওভার শেষে স্কোরবোর্ডে রান। আবলারের জায়গায় তখন অধিনায়ক আকবর। তবে টিকে ছিলেন হাবিবুর রহমান সোহান। নিজের স্টাইলে অর্ধশতক পাওয়ার অপেক্ষায় এই ব্যাটার। বাংলাদেশ ততক্ষণে 100 পেরিয়েছে। ভারতীয় বোলাররা তখনও সঠিক লাইন লেন্থের খোঁজে। রাইজিং স্টার্স এশিয়া কাপে সোহানের নামের পাশে সবচেয়ে বেশি ছক্কা। একই সাথে এই ম্যাচে অর্ধশতক পেরিয়েছে ছেলেটা। বাংলাদেশ খুঁজে পাচ্ছে তরুণ সব হার্ড হিটার পারফর্মার।

मैं तो ये कहूंगा कि चाहे आज इंडिया हार गया है लेकिन मैच बहुत अच्छा हो बड़ा क्लास का मैच हुआ है अच्छा सेमीफाइनल हुआ है दोनों टीमों ने फाइट किया है बांग्लादेश ने पहाड़ जैसा टारगेट दिया इंडिया को यानी एक सौ चौरानवे बीस ओवर के अंदर टी ट्वेंटी में यानी एक सौ चौरानवे पचानवे दो सौ के करीब जो रन होते हैं बड़ा पहाड़ जैसा लक्ष्य होता है इसको टारगेट को जाकर आप चेज जब करते हैं अचीव करना इतना मुश्किल होता है कि बाद में जो बैटिंग करने के लिए टीम आती है लेकिन मैं अप्रिशिएट करूंगा इंडिया की टीम को भी जिस तरह से वो लास्ट में आकर खेले हैं वो भी बांग्लादेश की गलती की वजह से क्योंकि बांग्लादेश के फील्डर्स ने कैश ड्रॉप किए हैं उनके कप्तान अकबर अली ने विकेट कीपर जो उनका है उन्होंने कैच ड्रॉप किया है फिर उन्होंने एक रन आउट मिस कर दिया जिसकी वजह से मैच टाई हुआ अगर वो बॉल को पकड़ लेते तो मैच बांग्लादेश जीत गया था देखें जी ओवरऑल अगर हम बात करें तो बांग्लादेश आज जिस तरह से खेला है चाहे वो प्रेशर में है लेकिन सुपर ओवर में अच्छा खेल गया और निपोल मंडल यार इसको ना भूलना बस मैं तो ये कहूंगा ये ये बड़ा कमाल का बॉलर है जिसने इतने प्रेशर के अंदर आकर भी यॉर्कर की बोल्ड किया फिर दूसरी बॉल के ऊपर कैच आउट कर दिया उसने भैया आप अब इंडियन को मैं पूछूंगा आप इतनी इतनी बड़ी बड़ी जो लीग्स हैं वो किस काम आएंगी अब आपके आपके किसी काम नहीं ना आएंगे आई इसी तरह इनकी एक फुटबॉल की लीग है आई एल, वो भी बांग्लादेश से फुटबॉल वाले ये हार गए ये 19 तारीख को जो मैच हुआ था ना यानी इतनी बदनामी इतनी एम्बेरसमेंट इतनी बेइज्जती खुदा का खौफ करो कोई मुल्क के लिए भी खेलना सीखो यार सिर्फ पैसा जेब पैसे के पीछे भागते हो अपनी जेब भरते हो ये देखो बांग्लादेशियों को जान लड़ाई है उन्होंने जो भी है जीते हैं उन्होंने जीत दिखाई है दर्ज की है बड़ी जीत दोस्तों आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज